तो मेरे पास बहुत सारा स्प्रे मशीन का वाटर पंप है, तो इनमें से एक को खोल के इसकी मोटर को बाहर निकालूंगा और एक पीवीसी सीट को काट करके बीच में मोटर के लिए और साइड में स्क्रू के लिए होल करके टाइट कर दूंगा। अब 2 वायर को सोल्डिंग कर लेंगे और ऊपर एक पीवीसी पाइप को लगा के फेविक्विक से चिपका देंगे। अब एक्स्ट्रा पार्ट को निकाल लूंगा और एक पीवीसी सीट पर बीच में होल कर लूंगा और इसमें लगाऊंगा एक डीसी सॉकेट, तो इसमें प्लस माइनस देख के वायर को भी जोड़ लूंगा। अब इसे लटकाने के लिए एक और पीवीसी सीट को ऊपर लगा देंगे। अब इन पंखों में से एक को लेके स्क्रू से टाइट कर दूंगा। तो चलो अब इसे बड़ा वोल्ट से जला के देखते हैं। तो देख सकते हो कितना मस्त ये घूम रहा है और इसका लॉन्ग वीडियो नीचे क्लिक करके देख सकते हो।